हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? वेलकम बैक टू अनदर रिएक्शन वीडियो। मैंने कहा था स्माइल नहीं छोड़नी, क्योंकि स्माइल बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। अगर ज़िंदगी में आपकी छोटी मोटी टेंशन दूर कर देती हैं, बिला वजह की चलती फिरती टेंशन आपकी आ जाती हैं। खैर सीधा वीडियो की तरफ आते हैं। आज की वीडियो तो बहुत ही फ़नी लग रही है मुझे। टाइटल देख के पता लग ही क्या होगा कि किस वीडियो पर रिएक्ट करने वाला हूँ। स्नीजिंग प्रैंक ऑन एस्केलेटर। ये हुआ है लाहौर में, कोई प्रैंक हुआ है। अमाना माल का मुझे पता है। तो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। वीडियो थोड़ी पुरानी है लेकिन देखते हैं, बहुत फनी होने वाली है। What is going on, soldiers? It's your boy FD back with a new video. Today I'm here in Amana Mall, Mall Town Link Road. और आज ना मुझे बहुत ज़्यादा ना ये आ रही है। तो ये आज का प्रैंक है। बाकी प्रैंक में जाने से पहले मैं बता दूँ इस वीडियो को स्पॉन्सर किया ओलम ट्रेड ने। और अगर आप भी घर बैठे पैसे कमाना चाहते हो तो ओलम ट्रेड वेबसाइट पर ग्रुप क्लिक करना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। और अगर आज ही आप रजिस्टर करते हो तो आपको 100% बोनस मिलेगा। तो आपका फर्स्ट डिपॉजिट बनेगा $10। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। मिलता हूँ वीडियो के बाद। यार वो मुझे नजला हुआ, वो आपके ऊपर गिर गया। नजला अच्छा यार, प्रैंक ये बहुत खतरनाक होते हैं। वो लाइव मतलब कि अमाना मॉल में घुस गया, सीधा सीधा कर रहा हूँ उन पर प्रैंक। वो भाई कुट कुट पड़ सकती है, बहुत कुट पड़ सकती है, बच के रहना चाहिए। ओ यार मौसम चेंज हो रहा है ना। जुकाम हुआ यार, मौसम खराब। यार जुकाम हुआ, नजला हुआ और नजला हुआ यार। मजाक कर रहे हो यार, क्या हो गया? और ये स्लो स्प्रे क्या हो गया? मजाक कर रहे हो यार। अच्छा एक मिनट, गुस्सा ना करो, इधर आओ, इधर आओ। गुस्सा ना करो यार, मैं साफ कर देता हूँ। बाकी स्नो स्प्रे यार नहीं यार, स्नो स्प्रे की मतलब है। मेरा YouTube चैनल है। तो बात तो सुन लो आप। यार बयान पागल हो। सुन लो, गुस्सा कर गए। गुस्सा कर गए यार आप। यार मैं क्या तो रहा हूँ, साफ कर देता हूँ। मैंने कहा गुस्सा कर देते हैं लोग, गुस्सा कर देते हैं, ऐसे नहीं करते वैसे लोग। कुछ लोग बर्दाश्त कर लेते लेकिन कुछ नहीं। मैं कर देता हूँ यार साफ। और यार पागल हो साफ नहीं वो बेसिकली सीन है कि मेरा ना YouTube चैनल है, वो कैमरा वहाँ पर एक फनी वीडियो बना रहा था यार। बाकी चैनल चेक करना यार, क्रेजी प्रैंक टीवी यूट्यूब पर। ओहो मेरे हाथ भी गंदे हो गए। क्या बात है यार, क्या हो गया? यार नजला होगा। दो बंद। यारे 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 यार यार एक मिनट, गुस्सा ना करना, एक मिनट। इतनी जोर से मैं गिरा, मेरे पाँव पे लग जाते फिर। अच्छा सॉरी यार, क्या तरीका है ये? एक मिनट, नहीं ये क्या बात है? माइंड ना करें, गुस्सा ना करें। नहीं मेरा YouTube चैनल है, एक फनी वीडियो बनाते हैं, वो कैमरा वहाँ पर। यार माइंड ना करें। अच्छा यार, बाकी सॉरी यार वो मतलब वो कितना फेक लगा। अच्छा यार सॉरी, ओके। अजीब। वो आप थोड़ा देखा हाँ लग जाते किसी ना किसी को। हाँ बाकी सॉरी यार, वो आप गिर गए थे। और ये मैं आपका मुंह साफ करवा देता हूँ। ये मेरे पास टिश्यू है। जुकाम हुआ यार, जुकाम हुआ जुकाम हुआ। यार बंदा गुस्सा कर गया यार एक मिनट भाईजान, एक मिनट, सॉरी यार, माइंड ना करना यार। ये स्टिंग स्प्रे है, प्रैंक कर रहे थे। ये स्टिंग स्प्रे, एक मिनट गुस्सा ना करो, स्टिंग स्प्रे है। वो कैमरा है वहाँ पर, वो मजाक करते हैं हमारा YouTube चैनल, उसके लिए फनी वीडियो बना रहे थे। पागल हो यार वो नजला हो, में आप ड्रामा कर रहे हैं। नजला हो, मजाक कर रहा था। मजाक कर रहा है, मजाक करो, मजाक करो, मजाक करो, मजाक करो। एक मिनट सुन तो ले।
तो मजाक है तेरा? अरे मजाक कर यार, क्या हो गया? नहीं मजाक। मजाक कर रहे हो यार, तुम तो शुरू ही हो कौन सा गए। मजाक है तेरा ये? मेरा YouTube चैनल है, सुन तो ले भाई, क्या हो गया? अरे तेरा चैनल किधर है? वो कैमरा लगा है, कैमरा है, कैमरे शो पे आ रहा है भाई, तू क्या हो गया? वो 2 कैमरे लगे नजर नहीं आ रहे। हाँ मतलब यार लोग बहुत गुस्सा कर देते हैं, मैंने हिसाब लगाया है। प्रैंक करना आसान नहीं है भाई, ना तो स्क्रिप्टेड होंगे यहाँ पे रियल होंगे तो कुट तो पढ़नी पड़नी, बाकी ये होता है हर वीडियो में होता है। तो भाई मजाक लग रहा है मेरे साथ? नहीं वो एक मिनट गुस्सा, अरे गुस्सा नहीं, गुस्सा वो एक मिनट, गुस्सा नहीं, वो नोजी नहीं है भाई, नोजी नहीं, एक मिनट सुन तो और लो। क्या कर रहे हो? ये स्प्रे है, प्रैंक कर रहा हूँ, मेरा यूट्यूब चैनल है, कैमरा वो है, कैमरा वो है, गुस्सा ना करो। बाकी आपको क्या लगा, नोजी लागे? ये वाला स्प्रे था यार, ये देखो मजाक कर, बाकी माइंड ना करना, और मेरा चैनल जरूर चेक करना यार यूट्यूब पे। वो मैं चेक करते सही चल रही आप भाग क्यों रहे थे? इधर नहीं, ऊपर है ना वॉश, साफ करो, फिर ये साफ करो। चलो ऊपर वॉशरूम जाके करते हैं ना यार। आपको फिर यार वो हो रहा है आपका ना नाम क्या है? फहद, यार वो हो रहा है ना, मौसम चेंज हो रहा है ना कुछ, मौसम चेंज हो रहा है तो ये क्या तरीका है भाईजान? मौसम चेंज हो रहा है यार एकदम निकल गई, वो पता नहीं चला, नजला तो दूसरी बार की ये आप पागल हो, जानबूझ के कर रहे हो? 2 दफा छीन गया आगे। ये सही साफ करो, साफ करो, ये इधर साफ करो अभी। यार तो लगानी है हाथ मैंने गंदे हो आपको। जाएंगे, आप शर्ट से कर दूं आपकी? अपनी शर्ट से करना, पागल हो तो मैंने लगाने नहीं है आपको। साफ कर, मेरी शर्ट साफ। जल्दी कर, साफ कर, मुझे समझ नहीं है, जल्दी कर। बॉडी की बना। अच्छा बाकी ना एक मिनट, गुस्सा ना करो, क्या गुस्सा ना करो, उस समय पागल क्या हो गया? गुस्सा ना करो, तो दारू सुन तो लो, मजाक कर रहा करो ना हूँ, भाई, मजाक करो। कर रहा हूँ यार, वो कैमरा है, वो उधर भी कैमरा है। नहीं कैमरे वाली कौन सी बात है, पहले साफ करो ना, पहले साफ करो। Thank you so much for watching this video guys, hope you guys enjoyed this video, and if you do like this video, share this video and comment on the video, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि पाकिस्तान के मोस्ट एंटरटेनिंग यूट्यूब चैनल में से एक चैनल है। मेरे इंस्टाग्राम और स्नैपचैट का यूजर नेम नीचे डिस्क्रिप्शन में है, मुझे वहाँ पर फॉलो कर लेना और मैं आपसे जरूर बात करूंगा। एंड आई विल कैच यू गाइस। भाई साहब कमाल हो गया। और यार इस तरह के प्रैंक करने के लिए बहुत कॉन्फिडेंस चाहिए। दूसरा आपको ये भी है कि सिचुएशन संभालनी है, क्योंकि कोई पता नहीं लगता, ऐसी दूसरा साइड में तुम साइड से बंदा चांड मार दे, पता नहीं लगना आपको, और सिचुएशन बिगड़ भी सकती है। आपको दूसरी बात आपको परमिशन लेनी पड़ती है मेरा ख्याल से मोबाइल वगैरह से, क्योंकि आप इस तरह रैंडम नहीं कर सकते, वो आवाम आपको नहीं बख्शेगी। खैर कैसा लगी आज की वीडियो, फनी लगी है तो यार कमेंट करके बताया करो, क्यों नहीं इतना कमेंट नहीं करते आप लोग, वीडियो देखते कमेंट नहीं करते। खैर मिलते फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।